मैग्नेटो स्ट्रिक्शन की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो मैग्नेटो स्ट्रिक्शन के कारण आपने किसी भी मशीन के आप पास में गए होंगे या फिर कभी आपने सब स्टेशन विजिट किया होगा, तो वहां पे इलेक्ट्रिकल मशीन या फिर इलेक्ट्रिकल ट्रांसफार्मर या फिर अदर इलेक्ट्रिकल मशीन्स में भी ये होता है, नॉट ओनली इन ट्रांसफार्मर। तो ट्रांसफार्मर के करीब आप जाते हैं, तो जब ऑपरेट करता है पावर ट्रांसफार्मर या फिर डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर, तो पास जाने पे एक हमिंग साउंड देखने के लिए मिलता है, हमिंग नॉइज जिसको हम लोग बोलते हैं, देखने के लिए मिलेगा आपको। तो ये क्या रीजंस है इनका, जिसको हम लोग बोलते हैं मैग्नेटो स्ट्रिक्शन, इजंट इट? वो हमिंग नॉइज को हम लोगों को एनालिसिस करना है कि वो हमिंग नॉइज क्यों प्रोड्यूस होता है मशीन में, वो सारे एनालिसिस करते हैं। तो आपने स्टील का एनालिसिस देखा कि स्टील में जितने भी डाइपोल्स थे स्टार्टिंग में डी अलाइन थे, अदर अदर डायरेक्शन में प्लेस्ड थे, पोजीशन थे। जब हम लोगों ने करंट का इंजेक्शन चालू किया, करंट की वैल्यू बढ़ाते गए, तो ये अलाइन होना चालू हो गया और 200 वोल्ट पे परफेक्टली अलाइन हो गए थे, क्योंकि करंट की वैल्यू 200 वोल्ट पे जितनी होती थी उस पे ये परफेक्टली अलाइन हो जाते थे, और एक नॉर्थ पोल एक साउथ पोल क्रिएट हो जाता था, एक परफेक्ट इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाता था। उसके फर्दर हम लोग अलाइन होने के बाद भी अगर करंट का इंजेक्शन करें तो ये और अलाइन नहीं हो सकते हैं, और फर्दर इनको अलाइन नहीं किया जा सकता है। अब आपको एक सिंपल एग्जांपल देता हूं कि आप एक क्लासरूम में बैठे हुए हैं। क्लासरूम में आपने अज्यूम किया हो, अज्यूम करिए कि जितने भी स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं, कोई इस डायरेक्शन में देख रहा है, बोर्ड इस तरफ है, बोर्ड इस तरफ है, कोई इस डायरेक्शन में देख रहा है, कुछ दूसरे डायरेक्शन, कोई पीछे देख रहा है, कोई सिटिंग अरेंजमेंट उनका सही नहीं है और डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में प्लेस्ड है, पोजिशन। तो उसमें मोर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को प्लेस किया जा सकता है क्या? सपोज करिए 50 की कैपेसिटी है और सब इधर उधर देख के बैठे हुए हैं, तो 50 से 51 स्टूडेंट्स प्लेस नहीं किए जा सकते हैं, क्योंकि वो उनके प्रॉपरली पोजिशनड नहीं है, अलग अलग डायरेक्शन में प्लेस्ड है। अब अगर वो परफेक्टली प्लेस्ड हो, बोर्ड की तरफ उनका डायरेक्शन हो और स्ट्रेट इस तरीके से बैठे, तो 50 स्टूडेंट्स की अगर कैपेसिटी है तो मोर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स भी उसमें प्लेस किए जा सकते हैं इजीली, इजंट इट? ये एग्जांपल हुआ। तो जितने भी डाइपोल्स हैं स्टार्टिंग में ये डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में प्लेस थे। अब आपने इनपुट दिया, करंट इनपुट के कारण ये परफेक्टली अलाइन होना चालू हो गया और अलाइन हो गया। अब इसमें मोर नंबर ऑफ इंजेक्शन किए जा सकते हैं, और इनके अलाइन होने के कारण, परफेक्टली अलाइन होने के कारण, जो लेंथ ऑफ द स्टील था स्टार्टिंग में इलेक्ट्रोमैग्नेट्स बनाने के लिए हम लोगों ने जो स्टील लिया था, वो डिफरेंट पोजीशन होने के डाइपोल्स के कारण इनका लेंथ एल था, सपोज करिए। तो अगर ये परफेक्टली अलाइन हो जाते हैं बिकॉज ऑफ द इंजेक्शन ऑफ द करंट, परफेक्टली अगर अलाइन हो जाते हैं इनके डाइपोल्स, तो ये श्रिंक कर जाएगा मटेरियल, इसका स्टील श्रिंक कर जाएगा और इसका विड्थ रिड्यूस हो जाएगा। फिर आप वोल्टेज का रिडक्शन चालू करिए, जिसके कारण करंट रिड्यूस होगा और इनका डाइपोल्स फिर से डी अलाइन होना चालू होंगे, डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में हो जाएंगे। तो मोर नंबर ऑफ प्लेस ऑक्यूपाई करेंगे, मोर नंबर ऑफ व्हाट डू वी से, मोर प्लेस ऑक्यूपाई करेंगे। अगर मोर प्लेस ऑक्यूपाई करेंगे तो इनका लेंथ फिर इंक्रीज हो जाएगा, फिर डिक्रीज होगा, फिर इंक्रीज होगा, फिर डिक्रीज होगा। तो बिकॉज ऑफ दिस इंक्रीमेंट एंड डिक्रीमेंट ऑफ डायमेंशन ऑफ योर स्टील, सम नॉइस देखने के लिए मिलती हैं, सुनने के लिए मिलती है नॉइस, जिसको हम लोग हमिंग नॉइस बोलते हैं, बिकॉज ऑफ दिस मैग्नेटो स्ट्रिक्शन। तो ये जितने भी परफेक्टली अलाइन है, तो ये इनका जो विड्थ है वो रिड्यूस हो जाएगा, लेंथ है स्टील का जो है वो रिड्यूस हो जाएगा, और एल माइनस डेल्टा एल हो जाएगा। प्रीवियस केस में जब डी अलाइन थे तो एल था, सपोज करिए, और फिर जब अलाइन हो गए तो एल माइनस डेल्टा एल हो गया, रिड्यूस हो गया इनका लेंथ, बिकॉज ऑफ दिस मैग्नेटोस्ट्रिक्शन। परफेक्टली अलाइन हो गए तो ये श्रिंक कर जाएगा आपका मटेरियल जो भी है, मैग्नेटिक मटेरियल। और एक्साइटेशन जो कि करंट है, हम लोग साइनसोइडल इनपुट दे रहे हैं, तो इस साइनसोइडल इनपुट के कारण जीरो पॉजिटिव मैक्सिमम, जीरो नेगेटिव मैक्सिमम, जीरो, तो जीरो पॉजिटिव मैक्सिमम में इंक्रीमेंट किए करंट। पॉजिटिव मैक्सिमम में होने के कारण, पॉजिटिव मैक्सिमम पे है, परफेक्टली अलाइंड है, फिर जीरो पे आ जाएगा, कोई इनपुट नहीं, जीरो इनपुट है करंट का, तो फिर जो है ये डी अलाइन होंगे। फिर जो है नेगेटिव साइड में इस तरीके से इस तरफ अलाइन होना चालू होंगे, फिर जो होंगे डी अलाइन होंगे। तो इस तरीके से मतलब जीरो पॉजिटिव मैक्सिमम इस तरीके से अलाइन हुए, जीरो नेगेटिव मैक्सिमम, जीरो
पॉजिटिव मैक्सिमम, 0 नेगेटिव मैक्सिमम। तो ये अलाइन डी अलाइन अलाइन डी अलाइन होते रहेंगे, जिसके कारण ये मटेरियल जो होगा श्रिंक होगा, एक्सपेंड होगा, श्रिंक होगा, एक्सपेंड होगा। तो इस कंप्रेशन और एक्सपेंशन के कारण जो नॉइस होगा उसको हम लोग हमिंग नॉइज बोलेंगे। बिकॉज तो इसको हम लोग कैसे डिफाइन कर सकते हैं, लीनियर डायमेंशनल वेरिएशंस ऑफ मैग्नेटिक मटेरियल, लीनियर डायमेंशंस के वेरिएशंस के कारण ड्यू टू मैग्नेटाइजेशन इज मैग्नेटोस्ट्रिक्शन। लीनियर डायमेंशनल वेरिएशंस ऑफ मैग्नेटिक मटेरियल ड्यू टू मैग्नेटाइजेशन इज कॉल्ड मैग्नेटोस्ट्रिक्शन। मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इसको बोलते हैं लीनियर डायमेंशन का वेरिएशन बिकॉज ऑफ द मैग्नेटाइजेशन एंड डीमैग्नेटाइजेशन। इफ सप्लाई फ्रीक्वेंसी इज 50 हर्ट्ज, अब इसकी फ्रीक्वेंसी के बारे में डिस्कशन करते हैं कि एक्साइटेशन जो करंट का हम लोग दिए थे वो अगर उसकी फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है तो वाइब्रेशन की क्या फ्रीक्वेंसी होगा, जिस हिसाब से ये वाइब्रेट करेगा उसकी क्या फ्रीक्वेंसी होगी। तो ये अगर 0 टू पॉजिटिव मैक्सिमम, 0 टू नेगेटिव मैक्सिमम एक कंप्लीट साइकिल की एनालिसिस करें तो इस कंप्लीट साइकिल के एनालिसिस में ये मटेरियल कितने बार अलाइन डी अलाइन होगा। तो 0 पे है अगर आपका एक्साइटेशन, करंट की इनपुट 0 है तो 0 पे है तो डी अलाइन रहेंगे। फिर पॉजिटिव मैक्सिमम पे जाएंगे तो परफेक्टली अलाइन हो जाएंगे। फिर 0 आपका वेवफॉर्म करंट का 0 पे आ गया तो फिर ये 0 पे आ गया। अब फिर जो है नेगेटिव साइड में आ जाएंगे तो नेगेटिव साइड में ये आ गया, नेगेटिव साइड में अलाइन हो गया। नेगेटिव साइड में फिर 0 पे चले जाएंगे तो फिर ये डी अलाइन हो जाएंगे। तो अलाइन डी अलाइन अलाइन डी अलाइन, तो इस कंप्लीट पॉजिटिव एंड नेगेटिव हाफ साइकिल के लिए, कंप्लीट साइकिल के लिए, एक कंप्लीट साइकिल के लिए ये 2 बार अलाइन डी अलाइन हो रहे हैं। तो अगर आपके एक्साइटेशन की फ्रीक्वेंसी एफ है तो इसके वाइब्रेशन की फ्रीक्वेंसी जो होगी 2 टाइम्स एफ होगी, 2 टाइम्स एक्साइटेशन होगी। तो वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी 50 इंटू 2 जो कि 2 टाइम्स 50 तो 100 हर्ट्ज हो जाएगी। तो फ्रीक्वेंसी ऑफ हमिंग क्या होगा, 2 टाइम्स ऑफ फ्रीक्वेंसी ऑफ एक्साइटेशन, एक्साइटेशन के फ्रीक्वेंसी का डबल होगा आपके फ्रीक्वेंसी ऑफ हमिंग। तो यहाँ पे मैग्नेटोस्ट्रिक्शन का ये टॉपिक कंप्लीट होता है। तो दिस इज व्हाट द ब्यूटी ऑफ एनालिसिस। थैंक यू वेरी मच, विल मीट सून इन द नेक्स्ट सेशन। वेरी वेरी ऑल द बेस्ट।